हाय एवरीवन। सो मैंने ऑर्डर किया था पर्पल से कुछ प्रोडक्ट्स, सो साथ में अनबॉक्सिंग करते हैं। सो सबसे पहले ये छोटा वाला बॉक्स जिसमें एक गुड वाइब्स का ट्रायल पैक डी टैन क्रीम है एंड डे क्रीम है विथ SPF 30 एंड दूसरा है प्लम का बॉडी लविंग वेनिला फ्रेग्रेंस वाला परफ्यूम जो कि मेरा सेकंड बॉटल है। सो नेक्स्ट आप हम लोग ये बड़ा बॉक्स ओपन करते हैं। उसमें ये वाव का एक ट्रायल पैक बॉडी लोशन है। देन आफ्टर दैट हमारे पास है ये NY बेक का ब्रॉन्जर, देन ब्लू हेवन का स्टिक ब्लश। नेक्स्ट है ये वाव फेस वॉश, वाव का एप्पल साइडर विनेगर फेस वॉश जो कि मैं ट्राई करने वाली हूँ इस बार। एंड ये है बायोटिक का पपाया डीप क्लेंजिंग फेस वॉश। सो या, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।